ये लाडली फाउंड जो पॉपुलेशन ट्रस्ट लाडली फाउंडेशन है उनकी तरफ से अवार्ड दिया गया है अलीगढ़ को। नेशनल लाडली अवार्ड है एक जेंडर सेंसिटिविटी के ऊपर फिल्म के लिए, और अलीगढ़ के साथ मार्गरेट बाय द स्ट्रॉ है और दम लगा के हैशा है, इन दोनों फिल्म्स को भी अवार्ड मिला है। आपको अवार्ड से नवाजा गया, उसके बारे में क्या कहेंगे? बहुत ही खुशी है, एक बहुत ही मेहनत से बहुत ही ईमानदारी से हमने फिल्म बनाई है और उसको जब रिकॉग्निशन मिलता है लोग पसंद करते हैं तो ऑफ कोर्स बहुत खुशी होती है। नेशनल अवार्ड्स को देखते थे और फिल्म फेयर को देखते थे और वो दोनों मिल गए हैं, पर अभी पेट भरा नहीं है, बहुत सारे चाहिए, बहुत अवार्ड चाहिए। अवार्ड के लिए तैयारियाँ नहीं है, तैयारियाँ अपने काम के लिए है। अवार्ड के लिए तैयारी होगी तो उसकी मोटिवेशन गलत हो जाएगा, तैयारी हमेशा सिर्फ काम के लिए होती है। उनके मैं हूँ, अपूर्वा असरानी है हमारी राइटर हैं, जो एडिटर हैं वो हैं, हम दोनों आए हैं साथ में। क्वेश्चन है जो जिसकी शूटिंग अभी ख़त्म हुई है अमित मासूरकर के साथ, उसके अलावा विक्रम मोटवानी सर के साथ एक फिल्म है जो हमने ख़त्म की है। क्योंकि क्योंकि आप बहुत नहीं, अभी ऐसा मैंने कुछ सोचा नहीं है, पर अभी तो कहानियाँ आ रही हैं, ऑलरेडी अच्छी कहानियाँ आ रही है, उनको करने का मौका मिल रहा है। जब नहीं आएंगी तो फिर मैं सोचूंगा। तो आप सिलेक्टिव काम कर रहे हैं कि जो भी? बिल्कुल बिल्कुल नहीं नहीं बहुत सिलेक्टिव। चलिए, थैंक यू सो मच, थैंक यू। Each show of genies, there'd be classical music, or there'd be ballet, or there'd be opera, and there'd be these beautiful models almost floating down that ramp, and it's a memory that I will always, always cherish. Today, all of us, including myself, we are senior citizens, and the models you'll see later this evening, very soon, are all senior citizens too, most of them. And you know, you really, to pick up another E word, evergreen genie, you did in so many ways ennoble and energize, facilitate what we understood our own potential as confident women in an India that was just beginning to give women a sense of self. And the award that you're going to be winning in a little while. Thank you very much, Jeannie. Namaskar. Dhanyavaad. Merci beaucoup, my darling, for all that you did for so many of us and the tradition that we will always, always carry forward. Thanks to you. Thank you. From the time that we made Pan Singh Tomar, actually, which was actually one of the first, you know, biopics that were made in the last decade, I think it's great that inspirational stories are being given a voice. ऐसा हमेशा अच्छा है जब हम एक Indian hero या an Indian heroine को देखें and we get inspired by them. And from Nirja to Dhoni to Azhar, I think these are all great examples of that. मैं मतलब
मतलब जो भी स्क्रिप्ट आपको ऑफर होती है, हम जब फिल्म बनाते हैं तो ऑब्वियसली स्क्रिप्ट्स पढ़ते हैं जी, आप शेयर करते हैं मीडिया में, हमसे शेयर करते हैं? नहीं, वी कीप आवर वर्क एंड आवर यू नो एंड आवर पर्सनल लाइफ क्वाइट सेपरेट. नो, वेल यू नो वी ऑल वी वर टू यंग टू एक्चुअली सी हर व्हेन शी वाज you know, a model in her prime. So it's always a great, you know, opportunity to be able to see something that your parents have done so successfully, to see them do it, you know, when you're old enough to actually appreciate it. Bahut hi khush feel karte hain. I think Jungle Book was a great example of true localization. Jab aap localization efforts ke bare mein bolte hain, to simply translation sometimes people feel is localization. But I think finding the right voice characters to voice every role, from Om Puri ji to Nana Patekar ji to Priyanka to Shefali to Irfan, I think you know the team did a great job and we're really thrilled with the response. Bilkul, actually ji bilkul, Nandini sir meri maa hai aur actually wo meri sabse badi inspiration rahi hai jab se main choti hu tab se, and I think jis tarike se you know Jeannie ma'am ne unko choreograph kiya hai, aajkal ke modeling mein waisa hota nahi hai, bahut hi aise straight face aap aise chalte ho, usme kuch drama mama nahi hota hai, lekin aaj jaise aapne dekha ramp पे इतना मतलब जैसे फुल ऑन बॉलीवुड टाइप होता है और यू नो इतना मज़ेदार होता है और इतना ड्रामा होता है और आपको एज एन ऑडियंस भी आप इतना एंजॉय करते हो, आप कपड़े भी देखते हो लेकिन आप सुंदर सुंदर चेहरे भी देखते हो, जैसे जीना तमान जी भी चल रही थी रैंप पे, बहुत सारे लोग, किरण जुनेजा, इतने सारे लोग, एंड आई थिंक कहीं ना कहीं आजकल के मॉडलिंग में ना वो मज़ेदार चीज़ कहीं ना कहीं आजकल है नहीं, तो आई थिंक वी नीड टू गो बैक टू दैट बिकॉज इतना मज़ा आया ऑडियंस को. अगर आप LFW या कुछ जाते हो तो एवरीवन इज सिटिंग वेरी बोर्ड, लाइक कब खत्म होगा शो, लाइक एक मिनट में 10 मिनट में पूरी शो खत्म हो जाती है, तो आई थिंक आई होप वी गो बैक टू दिस यू नो ड्रामा मॉडलिंग. देखा नहीं, नहीं आप फिल्म देख चुके हैं? नहीं नहीं, एक्चुअली मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि जैसे आपने कहा बहुत सारे लोगों ने मुझे यू नो कंग्रेचुलेट किया परफॉर्मेंस के लिए, तो आई होप कि मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि मुझे आगे जाके और अच्छा काम मिले और दर्शकों को मैं अपनी एक्टिंग टैलेंट और दिखा पाऊँ, तो आई होप दैट आई गेट गुड. थैंक यू. हम लोग जीनी के लिए यहाँ जीनी के लिए यहाँ आए हैं और बहुत अच्छा लगा, बहुत सालों के बाद हमारी हम सब की मुलाकात हुई और हमारे पुराने दिन याद आ गए. फिल्मों से पहले जब मैं मॉडलिंग करती थी तो वाकई में बहुत अच्छा लगा. हम पहले से सब सहेली हैं एंड वी एंजॉय आवरसेल्व्स मोर, दैट्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, द फन दैट वी हैव, एंड व्हेन वी वॉक सीरियसली, बट एज यू कुड सी वी रियली एंजॉयड आवरसेल्व्स. जिस तरह से हमने आना काम थोड़ा बहुत तो हमारे पास रहा हुआ है ना, 40 साल पहले किया था, थोड़ा तो है, एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह जानते भी हैं, सो दैट्स वो टाइम तो कुछ अलग ही बात थी. आज से तो हम हमेशा फैमिली जैसे रहते थे, अभी थोड़ा ज़्यादा कंपटीशन है, पर पहले हम लोग सब साथ में उठते थे, साथ में बैठते थे, साथ में जाते थे, वो कुछ माहौल ही अलग था, और इसीलिए अभी इतने टाइम के बाद मिले हैं ना तो एकदम कुछ और ही हो गया है. आप लोग को पसंद आया? बहुत ही अच्छा लगा. चलो, वेरी गुड. थैंक यू.